हाय डॉक्टर मदान टू आवर टॉक शो शादी पे चर्चा. मेरा आपके लिए सबसे पहला सवाल ये है कि एज अ डॉक्टर आपकी क्या कोई रेकमेंडेड एज है फॉर द गर्ल्स विद स्पेसिफिक रेफरेंस टू प्रेगनेंसीज कि उनको इस एज ग्रुप में शादी कर लेनी चाहिए एंड व्हाट आर द मेडिकल कंडीशंस अटैच्ड टू इट. थैंक यू प्राची. I want to say some answers about your questions. जहाँ तक सवाल है मैरिज की एज के लिए, previously we were thinking if the age is more than 30, the problem is more. But nowadays the age limit has extended up to 35 years. क्योंकि 35 years के बाद if you plan a pregnancy and if you get married and then you plan a pregnancy, the problems with the lady and with the husband and with the issue child, they are increasing day by day. And as far as, because if the age is more, the uterus, which is meant for the reproduction of a childbearing, will get disturbed, will get the tumors or the fibroids. And the baby which is born may have some mental abnormality like in Down syndrome and some congenital defects maybe in the baby. And sometimes the husband also, if the husband age is also getting more and more, the count of the sperm will be less. So they have some issue, the age has some issue with the reproductive life of the couple. So basically, it's not just the girls, but males also who might find it difficult as far as pregnancy is concerned, because sperm count with age नीचे जाते रहता है. ठीक है. एंड एज फार एज फीमेल्स आर कंसर्न्ड, आपने तीन चीजें बोली. सबसे पहला कि कंसीविंग करने में आफ्टर 35 थोड़ी डिफिकल्टी होने लगती है. दूसरा, इवन इफ कंसीव हो जाता है तो द चांसेस ऑफ द बेबी हु इज गेटिंग बॉर्न हैविंग सम मेडिकल डिफिकल्टीज इंक्रीजेस. और तीसरा आपने बोला कि जो ये फाइब्रॉइड्स का इशू थोड़ा आप एक्सप्लेन करेंगे डॉक्टर. हाँ, बिकॉज द यूट्रस व्हिच इज मेंट फॉर द चाइल्ड बेयरिंग एंड इफ इट इज नॉट डूइंग इट्स फंक्शन इट विल हैव टू डू समथिंग. इट विल स्टार्ट प्रोड्यूस द ट्यूमर्स, स्मॉल ट्यूमर्स, ट्यूमर्स व्हेन दे बिकम लार्जर साइज एंड दे विल हैम्पर इन द कंसेप्शन. तो डॉक्टर, लाइक बिफोर गेटिंग मैरिड, आर देयर एनी टेस्ट व्हिच यू एडवाइज द कपल्स टू अंडरगो जो बाद में जिनका मेडिकल रैमिफिकेशंस हो सकता है? तो ऐसे अगर कोई टेस्ट है जो आप बताना चाहते हैं हमारे व्यूअर्स को. राइट प्राची, वैसे तो टेस्ट बहुत लिमिटेड टेस्ट है जो कि हम चाहते हैं कि चलो मैरिज के पहले ही करवा लेते हैं. One or two of them is parathyroidism. अच्छा. But the major or minor and HIV or some STDs, sexual-transmitted diseases, or such hemophilia. Actually, hemophilia is the disease. It is suffered by the male and the transferred by the female. अच्छा. So we have to look for this in the male partner. अच्छा अच्छा. All right. And HIV obviously मतलब फिर the chances of it passing on to the child is very high. And the other partners also very high. So Dr. Madan, having successfully been married for 35 plus years, what are the three best tips you would want to give our viewers for leading a successful married life? Thank you Prachi for a wonderful and a beautiful question. As far as this happy marriage life is concerned, the most important and the foremost thing is the faith. Have faith in each other. If you don't have the faith, you can't rely on any person. Whether it is a ghar ke mamle ho, finances mamle ho, or number two is a cooperation. अच्छा. देखो जिंदगी की जो ये है, शादी है दो पहिए के समान है. अगर एक पहिया चलता रहेगा आगे, दूसरा नहीं चलेगा तो गाड़ी चल नहीं सकती. तो उसे दोनों पहियों को बराबर चलने की दैशु कोऑपरेशन. अगर एक ने कुछ बात कही तो दूसरे ने उसको बताओ कि तुम ठीक हो या नहीं, और अगर कुछ गलती है तो उसको समझाओ कि here you are wrong and we should do like this. And another is that love. देखो लव के बगैर यू कांट बी. द सेकंड नेम ऑफ द मैरिज इज द लव. इफ देयर इज नो लव एंड यू आर लिविंग टुगेदर अंडर वन रूफ इज ऑफ नो सेंस. एंड द केयर. केयर मींस वेदर द वन इज सिक in any condition, whether mentally sick, physically sick, financially sick, you should support the other your partner, because supportive attitude and the positive attitude makes the life better. So, best way ya best tarika kya hota hai shaadishuda zindagi mein jo problems hum daily life mein face karte hain unko solve karne ka? Dekho problems to agar aap life le rahe, chal rahe ho, to problems to aane hi aane hai.
अगर पॉलिस को तो बड़ा समझ के लोगे कि ये क्यों आए तो लाइफ कांट पे गो, तो इसलिए प्रॉब्लम को टेक इट इजी और उसको इशू ना बनाओ अपना कि मेरे इशू है कि मैं तो मेरी बात को नहीं मानेंगे उसकी क्यों मानेंगे। अगर ऐसी अगर आपके अंदर आ जाएगी भावना तो दैट क्रिएट अ प्रॉब्लम। तो देखो डिस्कशन एंड आर्गुमेंट देयर आर टू थिंग्स, वन इज अ डिस्कशन मींस देयर डिफरेंस बिटवीन द डिस्कशन एंड द आर्गुमेंट। डिस्कशन इज अ पॉजिटिव वर्ड मींस हेल्दी डिस्कशन, यू डिस्कस ऑन अ पॉइंट, मैं ठीक हूँ तुम ठीक हो, लेट अस गो टू अ सॉल्यूशन। और आर्ग्यूमेंट इज अ नेगेटिव टर्म मींस यू आर इन अ फाइटिंग मोड, मींस मैं ठीक हूँ तुम गलत हो अब हमें क्या करना। इफ दिस इज द एटीट्यूड नो सॉल्यूशन विल बी देयर, बिकॉज सॉल्यूशन हमेशा आपको मेंटल पीस देने के बाद ही मिलेगा। इफ यू गो ऑन फाइटिंग और इफ यू आर इगोइस्टिक देयर विल गेट अ ट्रबल एंड ट्रबल एंड ट्रबल। ऑलराइट, थैंक यू, थैंक्स।